नमस्कार दोस्तों, आज आई है स्कॉर्पियो में बज रही थी घंटियाँ। कस्टमर था परेशान, तो दिखाते हैं घंटियाँ कैसे बज रही थी। देखेंगे वीडियो में, आप भी देख सकते हैं। क्लिपर का ये बोल्ट निकल चुका था और घंटियाँ बज रही थी दोस्तों। देख सकते हैं आप, ये टन टन की आवाज़ आ रही थी। ब्रेक लगाने पे चली जाती थी और कंटिन्यू ऐसे टन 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 टन। देखते हैं इसकी वजह से रूटर और ये क्लिपर साथ में टच कर रहे थे तो स्क्रैच पड़ गया है। इसकी पिन निकाल रहे हैं, ग्रीसिंग करेंगे, साथ में पैकिंग देंगे। जो रस्सी आती है एक पैकिंग वाली, पेटी पैकिंग वाली, वो डालेंगे और टन टन के बाद ये भी बंद हो जाएगी। नई पत्तियाँ आ चुकी हैं तो नई पत्तियाँ डालेंगे। और अब हमारा जो पत्तियाँ डालने का काम हो गया है, अब फाइनल काम है। वीडियो अच्छा लगा